Hi guys, my name is Vaibhav Munjal and today I am going to recommend 3 more films. Before that, I quickly want to talk about my Patreon account. Chalchitra Talks is now on Patreon, so you guys can support us there. वहाँ पे हमने काफी exclusive deals रखी हुई हैं. अगर आपको पसंद आए तो हमें वहाँ पे support कीजिए. And you can also get access to our exclusive features like an exclusive WhatsApp group also. Now coming back to the recommendations, my first recommendation for the week is a film called I Lost My Body. This is a film that came out this year itself. ये film अभी बहुत recently Netflix पे आई है. मैंने मामी में देख ली थी एंड इट्स अ ब्यूटिफुल एनिमेटेड फिल्म और इसका कॉन्सेप्ट बहुत यूनिक है. इट्स अबाउट अ हैंड, एक इंसान जिसका हाथ कट चुका होता है एंड इट्स द स्टोरी ऑफ दिस हैंड ट्राइंग टू फाइंड इट्स बॉडी बैक. द मोस्ट इंटरेस्टिंग थिंग अबाउट दिस इज कि यहाँ पे जो हैंड को एक कैरेक्टर के जैसे दिखाया है. द वे द हैंड वॉक्स और लाइक द वे लाइक मूव्स फ्रॉम हेयर एंड देयर, द वे हैंड लिव्स एंड ब्रीथ्स, इट्स वेरी वेरी फैसिनेटिंग. और सिंस द हैंड इज नॉट इन द मोस्ट ऑप्टिमल काइंड ऑफ सिचुएशन, सो इट इज ट्राइंग टू सर्वाइव. सो इट बिकम्स अबाउट इट्स सर्वाइवल. तो वो सर्वाइव करने के लिए कैसे ट्रेनों के नीचे से जाके अपने उस लोकेशन पर जाने की कोशिश कर रहा है जहां उसको लगता है इसकी बॉडी एक्चुअली है. आपने ऐसे विजुअल्स कभी नहीं देखे होंगे एंड एक बहुत मेटाफोरिकल लेवल पे दिस मूवी आल्सो टॉक्स अबाउट द मॉडर्न डे आइसोलेशन. जैसे जैसे हम इस हैंड की जर्नी देखते हैं हमें इनका पास्ट भी देखने को मिलता है कि व्हेन द हैंड वाज स्टिल अटैच टू द बॉडी हाउ द गाय यूज टू लिव हिज लाइफ, जब वो पियानो बजाते थे या द गर्ल ही यूज टू लाइक. सो दो पैरेलल नैरेटिव्स चलते हैं एंड इट्स अ ब्यूटिफुल फिल्म, नॉट द मोस्ट हैप्पी काइंड ऑफ अ फिल्म but something that you should definitely watch for the very uniqueness of it. My second recommendation for the week is a film called Medicine for Melancholy. This is a film that came out in 2008. It is directed by Barry Jenkins. Barry Jenkins is the award-winning director of Moonlight. ये उनकी पहली feature film थी. Medicine for Melancholy को आप ऐसे मान लीजिए ये Barry Jenkins की Before Sunrise है. This is the story of these two people in their 20s who meet each other in a party और उसके बाद how they bump into each other and they end up spending the whole day together. So they walk and like they talk और वो मतलब अलग अलग चीज़ों की बात करते हैं and since they are I think African Americans तो वो अपनी politics की बातें करते हैं, the guy and the girl, and they talk about their identity like how being black affects them in the culture they are trying to live in. Time to time it also talk about things तो जो थोड़ा heavy gravitas वाली होती है. I really really enjoyed it. एक मेरे को again बहुत meditative space में है ये and something that you will enjoy a lot. So this is my second recommendation for the week. My third recommendation for the week is a film called Land Ho. Land Ho with an exclamation mark. The Land Ho is the story of these two people जो 60 plus हैं and who are brother-in-laws. वो एक trip पे निकलते हैं. And one of the biggest reasons why I like this film is क्योंकि वो मेरा जो एक dream country है वहाँ पे वो trip पे जाते हैं, that is Iceland. So इन्होंने up close and personal Iceland को दिखाया है. How two people who try to live back their youth, who are trying to freshen up their memories, like who want to feel young again, nightclubs mein ja rahe hain, spas mein ja rahe hain, they are trying to do all those youngster things aur wo Iceland mein kar rahe hain. So which is pretty damn cool kyunki Iceland वैसे ही मेरे को लगता है कि दुनिया की सबसे ज़्यादा प्यारी जगह है. मतलब कभी कभी मैं रात को अपने फ्रेंड्स को ऐसे स्नैपशॉट लेके भेजता हूँ आइसलैंड के टिकट का कि चलते हैं कल चलते हैं, ऐसे ही एज अ जोक कि कौन चलना चाहेगा, बिकॉज इट्स लाइक अ ड्रीम फॉर मी टू गो देयर. एंड लाइक धीरे धीरे लोगों को आइसलैंड के बारे में काफ़ी पता चलता जा रहा है, सो इट मेक्स मी काइंड ऑफ अपसेट. आजकल बहुत लोग हनीमून पे भी आइसलैंड जाते हैं. आई थिंक गेम ऑफ थ्रोन्स के भी काफ़ी पार्ट आइसलैंड में शूट हुए हैं. आई थिंक शाहरुख की दिलवाले के भी काफ़ी पार्ट आइसलैंड में शूट हुए हैं. बट येस आइसलैंड आई स्टिल लाइक टू बिलीव बहुत मूवीज में आइसलैंड एज अ कैरेक्टर नहीं दिखाया है. एंड सिंस आई एम अ वेरी बिग सिगुर रॉस फैन ऑल्सो लाइक अ बैंड विच इज फ्रॉम आइसलैंड, सो उनके मैंने उनकी एक डॉक्यूमेंट्री में मैंने आइसलैंड को देखा है. बट लैंड हो में आप डिफरेंट पर्स्पेक्टिव से डिफरेंट लेंस से आइसलैंड को देख पाएंगे एंड वन ऑफ द बेस्ट ट्रैवल मूवीज दैट यू कैन वॉच. बहुत मजा आएगा आपको ये देखने में. दिस वॉज माई थर्ड रिकमेंडेशन फॉर द वीक. सो दीज वर माई 3 रिकमेंडेशन फॉर द वीक. ट्यून इन नेक्स्ट वीक फॉर मोर रिकमेंडेशन. थैंक यू.